एक्सपीरियंस भैया हिंदी में औ चंद्रवाला कैसे औ चंद्रवाला कैसे टाइप होगा। हाँ, अगर हिंदी में आपको औ चंद्रवाला टाइप करना है तो मैं बता रहा हूँ आपको कैसे टाइप करना है, बता दे रहा हूँ। 1 मिनट होल्ड करिएगा। शिफ्ट के साथ आप ये वाली बटन दबाएंगे जो प्लस के बगल में है, जो स्लैश नहीं होता है वो वाली की। जैसे आप लिखते हैं 5/2, ये वाली की, स्लैश वाली की, जैसे 5/2, ये वाली की स्लैश जो है वो आपकी जो प्लस वाली है ना बटन, प्लस और इक्वल टू के जस्ट बगल में होगी, उससे करेंगे आप।